अपनी सुन्दता को और निखारने के लिए आज ही हमारा चैनल ब्यूटी एक्सपर्ट सब्सक्राइब करें और बैल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें अगर आप अपने बालों को एक हफते में लंबा करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है खूबसूर्थ बाल हर कोई चाहता है लेकिन व्यस्त दिन चर्या के चलते बालों का ध्यान रखना नमूमकिन है घर पर बालों को दोना लेडिस को थोड़ा मुश्किल लगता है जिसके लिए वे महंगे पारलर में जाकर हेयर्स पा लेती हैं लेकिन क्या आप जानते हैं बालों की समस्याओं के लिए आपके घर में ही एक रामबान इलाज मुझूद है बालों का जड़ना असमयस फेदी और बालों को लंबे करने के लिए प्याज एक वरदान के रूप में काम करता है तो आईए जानते हैं बालों को लंबा करने के लिए प्याज का यूज हम कैसे कर सकते हैं प्याज को कूट कर या फिर ग्राइंड करके उसका पेस्ट बना लीजिए पहले नारियल के तेल से बालों की मालिश करें और आदे घंटे के बाद बालों पर प्याज के पेस्ट को लगाएं प्याज के इस पेस्ट को आदे से एक घंटे तक आप लगा रहने दें और फिर नॉर्मल पानी से आप अपने बालों को दो लीजिए ऐसा आप हफ़ते में तीन बार करें अगर आप डेली से करना चाहते हैं तो आप इसे रोज भी ऐपलाई कर सकते हैं लेकिन आपको हफ़ते में तीन बार इसे जरूर करना है एक हफ़ते के बाद आप अपने बालों के अंदर एक अच्छा रिजल्ट देखेंगे बालों की जडों में प्याज का पेस्ट लगाने से सिर के रोम चिद्र पूरी तरह से खुल जाते हैं जिससे आपका बलड सर्कुलेशन भी बढ़ता है इससे बाल मजबूत बनते हैं और लंबे भी होते हैं प्याज के अंदर काफी मातरा में सलफर होता है जो बालों के लिए काफी अच्छा होता है नारियल का तेल बालों में शाइन और चमक लाता है और बालों को बढ़ने में मदद करता है और अगर आपके सिर पर बाल कम है या फिर गंजेपन की शिकायत है तो इसके लिए भी आप प्याज का यूज कर सकती हैं इसके लिए बालों में प्याज के रस की मालिश करें इससे खून का परभाब बढ़ेगा जिससे बालों की लंबाई भी बढ़ती है इसके लिए नारियल तेल में प्याज का रस बराबर मात्रा में मिलाएं और इससे जड़ों की मालिश करें फिर आदे घंटे के बाद बालों को दोलीजिए इससे आपके नए बाल उख जाएंगे तो देखा दोस्तों प्याज के बालों के लिए कितने फाइदे हैं अगर आप भी अपने बालों की लेंद को बढ़ाना चाते हैं तो प्याज का यूज शुरू कीजिए और अगर आपक मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीस इसे लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यावाद थेंक यू